अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका ख्वाजा मोइनुद्दीन। आज हम लोग 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर चुके हैं। बहुत खुशी हो रही है, सिर्फ आप लोगों के सपोर्ट की वजह से ही आज हम लोग ये स्टेज पे हैं। और नवाब्स किचन का टीम हर सब्सक्राइबर को, हर सपोर्टर को, हर व्यूवर को हम लोग शुक्रिया अदा करते हैं। और इसी सपोर्ट को कायम रखिए। हम लोग ज़िंदगी भर ये नेक काम करने का इरादा है। जी हाँ, हम लोगों को और भी सपोर्ट चाहिए। सिर्फ आप लोग सपोर्ट दीजिए, हम लोग बच्चों के पेट भरते जाएंगे, ये हमारा वादा है। इसीलिए आज ये खुशी के मौके पर बच्चों को हम लोग चिकन हलीम खिलाएंगे बल्कि सोचे थे। इसलिए इमीडिएटली हम लोग चिकन हलीम बनाएंगे, वो भी नवाब्स किचन के स्टाइल में, आसानी से। चलिए। चिकन हलीम प्रोसेस शुरू करने से पहले हम लोग व्हीट रवा लेंगे, उसको अच्छी तरह भिगाएंगे 1 आवर तक। अब इस व्हीट रवा को हम लोग 1 आवर तक इसी तरह भिगोएंगे और नेक्स्ट प्रोसेस शुरू करेंगे। हलीम प्रोसेस में फर्स्ट स्टेप हम लोग सारे मसालों को इस बॉल में भुनेंगे और उसको स्लाइट रोस्ट करके इसमें चिकन ऐड करेंगे। पहले हम लोग इसमें ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल ऐड करे बाद हम लोग इसमें थोड़े मसाले भी ऐड करेंगे। मैं ब्रीफली बता देता हूँ कौन से मसाले हम लोग ऐड करने वाले हैं। ब्लैक पेपर, शाहजीरा, सिनेमन और गेहूं वाला, कबाब चीनी, स्टार फूल, ये सारे मसाले हम लोग ऑयल में ऐड करेंगे। इन सारे मसालों के बाद हम लोग क्रिस्टल सॉल्ट भी ऐड करेंगे। नेक्स्ट इसमें हम लोग रोज पेटल्स ऐड करेंगे। नेक्स्ट इसमें हम लोग जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। पहले ही हम लोग मिंट लीव्स और कोरिएंडर को चॉप करके रखे थे, उन सारे मिंट लीव्स और कोरिएंडर लीव्स को इसमें ऐड करेंगे। नेक्स्ट इसमें हम लोग ग्रीन चिली ऐड करेंगे। इसमें ही हम लोग पोटली मसाला भी ऐड करेंगे। अब इन सारे मसाले ऐड करे बाद हम लोग इस बॉल को हम लोग चूल्हे पे चढ़ाएंगे। सारे मसाले अच्छी तरह भुने जा रहे हैं, इसी वक्त इसमें हम लोग दही ऐड करेंगे। नेक्स्ट हम लोग इसमें सारे चिकन ऐड कर देंगे। अब इन सारे मसालों के साथ चिकन को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अच्छी तरह मिक्स करे बाद हम लोग इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी
अब इन सारे चिकन्स को हम लोग 1.5 आवर तक इस पर बॉईल करेंगे। उसके बाद देखते रहिए, नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। अब इस बॉइल्ड चिकन से हम लोग ये सारे बोन्स को अलग करेंगे। उसके बाद फिर प्रोसेस शुरू करेंगे। पहले ही हम लोग जो भिगो के रखे थे व्हीट रवा, उसको इसमें ऐड करेंगे। चिकन हलीम मैक्सिमम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है। इसी वक्त हम लोग इसमें प्योर घी ऐड करेंगे। जो ब्राउन अनियंस तलने के लिए इस्तेमाल करे थे ऑयल, उसी ऑयल को हम लोग इसमें यूज़ करेंगे।
अब इस हलीम पे हम लोग लेमन जूस ऐड करेंगे। माशाल्लाह, देखते ही खाने को दिल कर रहा है। टेस्ट करेंगे। माशाल्लाह, बहुत ही मज़े का है। बच्चे ज़रूर पसंद से खाएंगे। चलिए इमीडिएटली हम लोग यहाँ से मूव हो जाएंगे और बच्चों को पेट भर खिलाएंगे। नवाब्स किचन का टीम, सारा टीम तहे दिल से आप सभी को शुक्रिया अदा करते हुए आज का वीडियो आपको कैसे लगा हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए। हमें ज़िंदगी भर ये काम करने का इरादा है। जितने दिन आप लोग सपोर्ट करेंगे उतने दिन सारा टीम बहुत ही खुशी से और हिम्मत से आगे बढ़ेंगे। सिर्फ आप लोग हम लोग को सपोर्ट करिए और हमारे टीम के लिए, हमारे लिए दुआ करिए। तब तक के लिए अल्लाह।